बारिश के मौसम में पकौड़ियाँ तो बहुत खाई होंगी आप लोगों ने। अब ट्राई करिए मिनी रोल समोसा। इसके लिए आपको मैदा, नमक, अजवाइन और थोड़ा सा ऑयल डाल के एक डो बना लीजिए। इसे आधे घंटे के लिए रेस्ट के लिए छोड़ दीजिए। फिर बॉयल आलू लीजिए, उसको कद्दूकस से घिस लीजिए। आलू जितना बारीक घिसा होगा उतना अच्छा होगा। फिर हरा धनिया लीजिए, उसको बारीक बारीक काट लीजिए। हरी मिर्चों को भी बारीक बारीक काट लीजिए। प्याज को बारीक बारीक काट के आलू में मिला दीजिए। फिर थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, शेज़वान सॉस, सॉल्ट, अरारोट, चिली पाउडर सबको मिक्स कर लीजिए। फिर जो हमने आटा लगाया था, आटे से लोइयाँ बनाकर एक रोटी की शेप में बेल लीजिए। बीच में एक छोटा साइज़ का ग्लास या कटोरी रख लीजिए। फिर पूरे में आलू फैलाइए और फिर ग्लास हटा दीजिए। बीच का जो हिस्सा होगा आप उसमें पानी लगा दीजिए पूरे किनारे में और फिर उठा के एक एक बाइट को रोल रोल कर लीजिए जैसे मैंने किया। फिर आप इसको ऑयल में फ्राई कर लीजिए। देखिए कितना टेस्टी और लाजवाब लग रहा है। आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, सब आपकी तारीफ़ करेंगे। खाओ पियो मज़े करो।